जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं कैलाश राय और आप देख रहे हैं हमारा रायका टेक्निकल यूट्यूब चैनल। ठीक है, तो दोस्तों आज हम बताऊंगा आरआरबी रेलवे ग्रुप डी की जो एडमिट कार्ड है वो एडमिट कार्ड किस प्रकार डाउनलोड करता है। काफ़ी परीक्षार्थियों को ये एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में काफ़ी भी परेशानी आ रही है। मैं उस साइट को खोलकर आपको नोटिफिकेशन तो नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। आप नोटिफिकेशन इस साइट पर जाकर देख लेना, वो किस प्रकार देखना वो मैं बता दूंगा। www.railwayrrb.in ये वेबसाइट है ऑफिशियल, इस पर जाकर के आप बिल्कुल एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और नोटिफिकेशन जो सारी कुछ डिटेल में वो पढ़ सकते हैं। तो आज आपको मैं बताऊंगा कि एडमिट कार्ड किस प्रकार डाउनलोड करते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में काफ़ी परीक्षार्थियों को बहुत ज़्यादा समस्या आ रही है। तो वो एडमिट कार्ड किस प्रकार डाउनलोड करते हैं, किसी भी जोन का हो, और वो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको ये समझा दूँ। ठीक है, अगर आपको एडमिट कार्ड करने में कोई भी किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप मुझे कमेंट में जाकर आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी समस्या का तुरंत समाधान मिलेगा। तो चलिए मैं दिखा देता हूँ आप किस प्रकार डाउनलोड करना। इस वीडियो को आप स्किप मत करिए, कंटिन्यू देखिए ताकि आपको कोई स्टेप मिस नहीं हो। ठीक है, तो नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा रेलवे ग्रुप डी के एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड किया जाता है। ठीक है, तो आपको सबसे पहले क्रोम में आ जाना है। क्रोम में आकर आपको गूगल सर्च कर लेना। ठीक है, आपको गूगल में आकर के टाइप करना है रेलवे RRB.in, बस ये साइट लगाना आपको। ठीक है, आपको गूगल में अगर लगाना साइट तो ये लगा एंटर देते ही आपको इस प्रकार की साइट खुलेगी, ये इंटरफेस खुलेगा। ठीक है, इस इंटरफेस में आपको देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है आरआरबी एडमिट कार्ड 2018 जारी। यहाँ आरआरबी ग्रुप एडमिट कार्ड यहाँ दिखाई दे रहा है। नीचे आपको ये दिखाई दे रही है साइट ग्रीन कलर में www.railwayrrb.in, इसी साइट पर आपको ओके करना है। अदरवाइज साइट पर आप ओके मत करना। अदरवाइज साइट पर ओके करो तो आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड नहीं कर पाओगे। ठीक है, इस पर करना है। मेरा कर्सर दिखाई दे रहा है आपको। ठीक है, तो आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको इंटरफेस जो आएगा वो, ठीक है, वो इस प्रकार का आएगा। दिखा देता हूँ। ठीक है, इस प्रकार का आएगा। देखिए ये इस प्रकार का, ठीक है ना। तो आपको इस प्रकार के इंटरफेस में नीचे आना है। देखिए यहाँ पर आपको काफ़ी नीचे आना है। देखिए मैं नीचे आ रहा हूँ तो यह मिलेगा आपको ऑफिशियल वेबसाइट। ठीक है, लेकिन मैं आपको स्टार्टिंग से बता देता हूँ। अगर इस पर क्लिक करते तो क्या होगा, तो मैं इस पर एक बार क्लिक करके खोल लेता हूँ। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आप थोड़ा सा वेट करिए, वीडियो स्किप मत करिए, थोड़ा देख लीजिए। मैं देखिए इस पर क्लिक करता हूँ, आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बता दूँ ताकि एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में आपको कोई परेशानी नहीं हो। ठीक है, तो इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। ठीक है, अब आपको नीचे आना है। स्क्रॉल करता हूँ मैं नीचे, देखिए नीचे आना है। नीचे आना आप ये आप नोटिफिकेशन है ना, आप पढ़ लेना। मैं नोटिफिकेशन आपको नहीं दिखा रहा हूँ, आप नोटिफिकेशन पढ़ लेना। ठीक है, आपको देखिए यहाँ पर ये मिलेगा, सॉरी थोड़ा सा पेज खुल रहा है। यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन आएगी सब प्रकार की, आप इसको ध्यान से पढ़ लेना। देखिए यहाँ पर ये आएगा, ये आएगा आरआरबी जोन वाइज लिस्ट। अब आप किस जोन से, मुंबई हो, अहमदाबाद, इलाहाबाद, भोपाल, चंडीगढ़, भुवनेश्वर, गुवाहाटी, बिलासपुर, किन से हो आप इसको ओके कर लेना। तो मैं LLB अजमेर से, तो मैं अजमेर पर ओके कर लेता हूँ। ठीक है, इस अजमेर वाले पर ओके कर लेता हूँ। तो देखिए मैं अजमेर वाले पर, जिस प्रकार आप किसी पर ओके करना है इंटरफेस एक ही आएगा। तो मैं अजमेर वाले पर ओके कर दिया तो ये इंटरफेस इस प्रकार का आ गया अजमेर वाले में। ठीक है, ये देखिए ये। अब आपको इसमें अजमेर वाले पर ओके कर दिया। अब नीचे आना है, थोड़ा सा स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। अब देखिए यहाँ पर आपको ये मिलेगा हाउ टू डाउनलोड आरआरबी अजमेर एडमिट कार्ड 2018, और यहाँ पर नीचे आपको ब्लू कलर में एक मिलेगा ऑफिशियल साइट। आपको कहीं भी क्लिक करोगे तो आप डाउनलोड नहीं कर पाओगे, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है ऑफिशियल वेबसाइट। तो मैंने ऑफिशियल वेबसाइट पर ओके कर दिया। तो जैसे मैंने ऑफिशियल वेबसाइट पर ओके किया है तो इस प्रकार का इंटरफेस ये खुलेगा आरआरबी अजमेर का। अब आपको सिंपल फर्स्ट पर ओके करना है, क्लिक हर डाउनलोड इक्वल लेटर एग्जाम सिटी डेट एडवाइज एंड SC/ST ट्रैवल पास ऑफ सिबिटेशन फर्स्ट पर। देखिए आपको अगर नीचे आपको एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन नंबर फॉरगेट भूल गए आप तो यहाँ से आप पता कर सकते हो। ठीक है, अगर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं आप भूल गए तो यहाँ पर क्लिक करके अपना नाम वगैरह, पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ देकर आप यहाँ से सर्च कर सकते हो।
नीचे आप कैंडिडेट हेल्प डेस्क, अगर हेल्प लेना चाहते हैं आप किस प्रकार तो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको फर्स्ट टाइम ऊपर ले पर 1 नंबर पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये क्लिक करते ही आपसे रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा। देखिए आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर। तो मैं मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर दे देता हूँ। देखिए मैं आज आपको दिखाऊंगा 5188, और यहाँ पर आपको डेट ऑफ, नीचे यूजर पासवर्ड आया ना, उसमें आपको डेट ऑफ बर्थ देनी है यूजर पासवर्ड में। तो मैं यूजर पासवर्ड में डेट ऑफ बर्थ दे देता हूँ, ठीक है। आपको इसी तरह ही करना है, डेट ऑफ बर्थ दे दिया मैंने, और नीचे लॉगिन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो लॉगिन पर क्लिक हो रहा है, 1 मिनट। जैसे देखिए लॉगिन पर क्लिक होकर इस प्रकार का इंटरफेस आ गया। तो मैं नीचे कर लेता हूँ, थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेता हूँ, देखिए इस प्रकार का। तो दोस्तों अभी मेरा एडमिट कार्ड नहीं आया है, क्योंकि मेरा एग्जाम है वो नीचे दिखाई दे रहा है 20 सितंबर 2011 से। अगर आपका एग्जाम जल्दी है तो यहाँ एडमिट कार्ड आ जाता, ठीक है। सेम ही प्रक्रिया, कोई दिक्कत नहीं। मेरे ऊपर रजिस्टर नंबर दिखा रहा है, नाम कैलाश राय का, पिताजी का नाम दिखाई दे रहा है, ठीक है, सब कुछ दिखाई दे रहा है। और ये मैंने एग्जाम डेट 20 सितंबर बता दी है। पारी मेरी 3rd पारी में होगा, 90 मिनट का परीक्षा की अवधि है, और 2:15 से उपस्थित होना है। 3:15 पर गेट बंद होने का समय बताया है, और 4 बजे से मेरा एग्जाम आरंभ होने वाला है ना, दिखाई दे रही है आपको ये, ठीक है। और यहाँ से क्लिक करके आप प्रिंट कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये प्रिंट कैसे करना है, ठीक है। वो तो एकदम सिंपल है, लेकिन मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। देखिए यहाँ पर तो इस तरह आप पेज को प्रिंट भी कर सकते हो। मेरा एग्जाम अभी आगे है, अगर आपका एग्जाम पहले है तो ये आपको यहाँ पर एडमिट कार्ड दिखाई देता, ठीक है। ये मेरा इको लेटर नहीं दिखाई देता, आपको एडमिट कार्ड ही दिखाई देता है। ये कैंडिडेट डिटेल इस प्रकार से ये प्रिंट होगा। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दिए, और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि दोस्त भी अपनी सिटी को देख पाएंगे कि किस सिटी में हमारी एग्जाम होगी। तो इसमें देखिए मेरी सिटी बीकानेर बता रही है, टेस्ट सिटी परीक्षा ये मेरी बीकानेर है, मेरा एग्जाम बीकानेर में होगा, ठीक है ना। तो इसमें डिटेल में बता दिया है कि बीकानेर में एग्जाम होगा। तो आप भी इस तरह से देख सकते हो। पहले भी सिटी देख लेना, तारीख देख लेना, आप इस पर क्लिक करके आराम से पहले जान जाओगे, ठीक है। और कोई भी आपको डाउट हो तो मुझे आप कमेंट में जाकर कमेंट कर सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।